टाइट हिप की प्रॉब्लम है, लंबे समय तक बैठने पर यहाँ पे जकड़न टाइटनेस महसूस होती है और कभी कभी कट कट की आवाज भी आती है, तो चलो इसके लिए कुछ मोबिलिटी एक्सरसाइज बताते हैं। फर्स्ट रहेगा, आपको सर्कुलर मोशन में अपने हिप को इस तरीके से राउंड एंड राउंड मूव करना है, 25 से 30 बार क्लॉकवाइज और 25 से 30 बार एंटी क्लॉकवाइज दोनों पैरों से। सेकंड के लिए दोनों घुटनों के बीच जितना ज्यादा गैप कर सको उतना ज्यादा गैप कर लो। अब दोनों हाथों पे आ जाओगे और अब अपनी बॉडी को पूरा पीछे स्ट्रेच करोगे। स्ट्रेच को 5 सेकेंड अराउंड होल्ड करके रखोगे एंड देन रिलैक्स। ये वाली एक्सरसाइज भी 25 से 30 बार करनी है। लंबे समय तक बैठने पर यहाँ पे हिप्स की जो सामने वाली मसल्स होती है ये छोटी हो जाती है, टाइट हो जाती है, तो इनको स्ट्रेच करने के लिए एक्सरसाइज करोगे। इस पोजीशन में आके पूरा बॉडी को आगे की ओर स्लाइड करना है। यहाँ पे आपको स्ट्रेच आएगा बहुत अच्छा। 5 to 10 सेकेंड स्ट्रेच को होल्ड करके रखोगे एंड देन रिलैक्स। ये एक्सरसाइज दोनों पैरों से करनी है। सभी एक्सरसाइज 25 से 30 बार कर लेना और आपका हिप जॉइंट ठीक हो जाएगा।